अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे गर्म पानी पीने के फ़ायदे। गर्म पानी पीने से वज़न कम होता है। गर्म पानी नज़ला, ज़ुकाम, गले की ख़राशों, नाक और मुंह की दीगर बीमारियों में कमी करता है। गर्म पानी से हाज़मे का निज़ाम बेहतर होता है। पेट में मरोड़ या कब्ज़ की शिकायत दूर होती है। एक तहकीक के मुताबिक गर्म पानी से जल्द चमकदार और साफ़ होती है, झुर्रियाँ पड़ने की रफ्तार कम हो जाती है और चेहरे की एक्ने में भी कमी आती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।